राधे राधे दोस्तों, गुड मॉर्निंग। आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। तो कल मैंने बनाए थे मूंग दाल के चीला और कुछ दाल मैंने निकाल के अलग रख दी थी साइड में। तो अब मैं बनाने जा रही हूँ मंगौड़ी। तो पहले मैं बिना प्याज की बना रही हूँ, थोड़ा सा भगवान जी के लिए भोग लगाने के लिए। ये मैंने दाल बिल्कुल अलग रखी थी और जो कल चीला बनाए थे उसको मैंने अलग रखा था। बस ये ज़रूर बारीक पिसी हुई है चीला की वजह से, तो उसी में मैंने थोड़ी सी पालक काट के मिला दी है और थोड़ी सी मेथी रखी थी तो उसको काट के मिला दिया है। और जो मैंने भगवान जी को भोग लगाना है वो वाली निकाल लूँगी। अब ऐड कर दिया है इसमें प्याज और पहले हाथ साफ करूँगी, उसके बाद भगवान जी के लिए निकाल के रखूँगी प्लेट में। इनको दे दिया है नाश्ता। अभी अंश नहीं कर रहा है, अंश को फीवर हो गया है, सर्दी खांसी हुई है। गौरव गया है स्कूल, तो मैंने सिर्फ उसी के लिए नाश्ता बनाया था, बाकी फिर नहाने के बाद बनाया है। और अभी साफ़ सफाई करनी है। सुबह आज सिर्फ झाड़ू लगाई थी क्योंकि दरवाजे काफ़ी दिन हो गए हैं जब से अच्छे से नहीं पोंछे हैं, तो धूल धूल हो गई है। तो आज मतलब इन दरवाज़ों की साफ़ सफाई करूँगी और जो थोड़े बहुत कपड़े भी हैं उनको भी मैं निकाल लूँगी साफ़ करने के लिए। देखो अंश अभी लेटा हुआ है, उसको सर्दी खांसी की वजह से अभी नहीं उठा है। टाइम तो अभी ज़्यादा नहीं हुआ है, 8:30 हो रहे हैं। बस मैंने अब उसको जगा दिया है तो उठ जाएगा, मंजन ब्रश करेगा, फिर करेगा नाश्ता। दरवाज़ा खोलते समय आवाज़ आने लगी है, तो दरवाज़ों की में आवाज़ नहीं आनी चाहिए, शुभ नहीं माना जाता है। इसीलिए पहले मैं इनको अच्छे से पोंछ लूँगी, उसके बाद फिर इसमें लगाऊँगी तेल। तो इसकी जो आवाज़ खोलने में बंद करने में आती है वो बंद हो जाएगी। इसीलिए पोंछ रही हूँ कि तेल लगा दूँगी तो फिर चिपचिप टाइप का हो जाएगा। ये वाला जब हम 3 या 4 में 3 या 4 दो में अब इतनी याद नहीं है, लेकिन हमें कविता याद है। उठो लाल दूसरी क्लास में उठो लाल अब आँखें खोलो पानी। एक बहुत ही ढम्मक ढूं जो वो मटका जैसी वो औरत। हाँ, कहाँ थी वो ढम्मक ढूं, कुछ ऐसी थी कविता। याद यही कविता याद है बस। उठो लाल अब आँखें खोलो। अंश को आज याद आ गई थी, उठो लाल अब आँखें खोलो, पानी लाई मुँह को धो लो। तो वो वाली कविता सच में बहुत अच्छी लगती थी और मैंने उसको यही कविता गा के जगा दिया। तो फिर बोला मम्मी इसको सुनने से एकदम फ्रेश फ्रेश लगता है, अच्छा लगता है। वही चर्चा हो रही थी कि पहले कविता भी इतनी अच्छी अच्छी थी और कई कहानी ऐसी थी जो अभी तक याद हैं, कुछ कविताएं याद हैं, कुछ कहानी याद हैं। आजकल के पार्ट उतने अच्छे नहीं हैं और मैं तो शायद अब बच्चों का पढ़ती भी नहीं हूँ। छोटी छोटे क्लास में थे तब तो मैं इनकी हिंदी की बुक, इंग्लिश की बुक लेके बैठ जाती थी पढ़ने के लिए और इनको पढ़ाती भी थी। अब तो मैं पढ़ाती ही नहीं हूँ, कभी कभी बस पास में बैठ जाती हूँ, बच्चे पढ़ते रहते हैं। और अभी मैं निकाल ले रही हूँ कपड़े, कुछ कपड़े फोल्ड करके रखना भी है। इधर अंश का होने लगा है नाश्ता। दादा लेके आए हैं इडली सांभर और चटनी। तो बस आज अंश का तो, और अंश को तो बहुत ज़्यादा पसंद है इडली और डोसा, ये चीज़ें बहुत पसंद हैं, दोनों बच्चों को पसंद है। तो वो तो है नहीं, इनको आ गई हैं। किचन का सारा काम हो गया है, आटा खाली हो गया तो आटा का डब्बा साफ करके रख दिया। अब बनानी है रोटी, आटा लगा रखा है, सिर्फ रोटी बनानी है। बाकी दाल चावल सब्जी सब बन गया है। खाना पूरा बना हुआ, इधर सब्जी, इसके नीचे दाल है और ये रखे हैं चावल। साफ़ सफाई करने के बाद फिर मैंने हाथ पैर धुले कंघी की, उसके बाद आई हूँ रोटी बनाने। खाना मैंने जैसे मैं साफ़ सफाई करने लगी थी साथ ही साथ मैंने दाल चावल भी चढ़ा दिए थे, तो बीच बीच में किचन का काम भी करते गई थी और दरवाज़ों की साफ़ सफाई भी करते गई थी। रोटी बनाने के बाद फिर से किचन साफ़ कर दिया है और कुछ रखे अंशु गौरव के कपड़े फोल्ड करने के लिए कल के, उनको फोल्ड करके रखूँगी। और अब डालूँगी दरवाज़ों में तेल, क्योंकि खाना बनाना था इसलिए मैंने छोड़ दिया।